आज हम पियेंगे असली हिमालयन वाटर। आज मैं और मेरे दोस्त निकल पड़े थे जांस्कर वैली की छोटी सी राइड पे और जाते जाते हमको दिखा ये सुंदर सा जांस्कर रिवर। फिर हमारी खुरापंती दिमाग ने बोला कि यार पानी इतना साफ है, थोड़ा टेस्ट तो बनता है। तो गाइस आज हम पियेंगे असली हिमालयन वाटर। गूगल पीछे आई डोंट नो यू गाइस कि क्या क्या हिमालयन वाटर पीते हो मार्केट में, बट दिस इज़ द असली ओरिजिनल हिमालयन वाटर। आइए। तो गाइस ये है असली हिमालयन वाटर जो हम पीने वाले हैं। मज़ा आ गया भाई, प्रॉपर टेस्ट। और ऐसे वीडियो के लिए डू फॉलो माई पेज गाइस।